नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज की जो मेरे पास गाड़ी है वो रेनो का क्यूट गाड़ी है और इसमें कुछ नॉइज़ का कंसर्न है। तो एक बार आपको नॉइज़ बता देता हूँ किस टाइप से नॉइज़ आ रहा है। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, आप देख सकते हो ठक ठक करके एक साउंड आया। वापस से बंद कर देता हूँ। बॉडी के नीचे से आवाज़ आ रहा है। अगेन चेक करा देता हूँ। आप देख सकते हो लीवर भी थोड़ा मूवमेंट कर रहा है। तो काफ़ी आवाज़ें आ रही है टक टक करके। तो इस आवाज़ को फाइंड करेंगे कि ये किस चीज़ का आवाज़ है और वो देखते हैं। हर बार गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो आवाज़ आएगा। ये देख सकते हो बॉडी साइड से आवाज़ आ रहा है जैसे। तो कभी भी घबराना नहीं है। जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, कस्टमर्स देख रहे हैं मेरे, जो इस गाड़ी का रिकॉर्डिंग मैंने वीडियो बनाया है, तो इस टाइप का नॉइज़ आए तो आपको क्या करना है आप खुद भी कर सकते हो, लेकिन आपसे हो नहीं पाएगा। तो आपको क्या करना है, सर्विस सेंटर लेके आना है गाड़ी को। तो ये स्टार्ट करते हैं और गाड़ी को एक बार लिफ्ट लगाते हैं और लिफ्ट लगा के गाड़ी को चेक करते हैं। गाड़ी का मैंने लिफ्ट लगा लिया है। गाड़ी को ऊपर करेंगे, गाड़ी को ऊपर करना है। तो आप खुद देख सकते हो यहाँ से मेरा साइलेंसर डैमेज हो गया है पत्थर लग के। तो ये मेरा बॉडी के जो अभी देखिए साइलेंसर बिल्कुल फिक्स हो गया है। इसी वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हो आप गैप ही कम हो गया है। तो ये पत्थर लगने की वजह से डैमेज हो गया है। तो इसी वजह से मेरा प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये साइलेंसर का जो नॉइज़ है ये काफ़ी इरिटेट करता है, क्योंकि ये अंदर तक इनसाइड तक आवाज़ आता है इसका। तो यही प्रॉब्लम था मेरा। ये डैमेज होने की वजह से इस तरीके का जब भी साउंड आए स्टार्टिंग टाइम पे, तो आपको नीचे का साइलेंसर चेक करना है, क्योंकि मैंने चेक किया है। तो ये साइलेंसर का नॉइज़ था और ये आप देख सकते हो। साइलेंसर को थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा, तो इसको रिप्लेस ही करना पड़ेगा, क्योंकि ये बैंड हो गया है यहाँ पे। तो रिप्लेसमेंट ही करना पड़ेगा। तो यही मेरा फॉल्ट था। तो जब भी ऐसा नॉइज़ आए बॉडी के इनसाइड में, गाड़ी स्टार्ट करे ठक ठक का साउंड आए, तो हमेशा साइलेंसर ही चेक करना है, क्योंकि ये ऐसा साउंड साइलेंसर का होता है जो कि बॉडी के टच होता है। तो यही मेरा फॉल्ट है। तो थैंक यू दोस्तों, छोटा सा इन्फॉर्मेशन था कि जो भी गाड़ी वाले गाड़ी जिनके पास गाड़ियाँ हैं, तो उनके पास ऐसा जब भी साउंड आए तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस कुछ भी नहीं है, साइलेंसर नीचे से डैमेज होने की वजह से ये चीज़ें होती है। तो आपको वर्कशॉप जाना है और विजिट करके इसको सही करवाना है। टायर लीवर लगाना है और यहाँ से दबाना है। दबाते आप देख सकते हो गैप क्लियर हो जाएगा। तो अब आवाज़ नहीं करेगा, जो कि कर रहा था, क्योंकि मैंने आवाज़ नीचे कर दिया है। तो सही कर सकते हो साइलेंसर को। आप देख सकते हो गैप, काफ़ी गैप हो गया है। पहले जो कि गैप नहीं था। तो इससे सॉल्यूशन कर सकते हो आप। थैंक यू। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे अगेन कि मेरा आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा। आप देख सकते हो कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है। वापस अगेन स्टार्ट करो ऑफ करके। आप देख सकते हो मेरा प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गया है, जो कि साइलेंसर नीचे से डैमेज था और उसमें जो नॉइज़ क्रिएट हो रहा था मेरे को, वो साइलेंसर का था, जिसमें मैंने एडजस्ट कर दिया है और मेरा प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गया है। वापस एक बार अगेन चेक करा देता हूँ आपको। वापस से मैं अगेन स्टार्ट करो। आप देख सकते हो बिल्कुल मेरा गाड़ी स्टार्ट है। न्यू जनरेशन क्यूट है, लेकिन प्रॉब्लम मेरा जो मैंने जिस टेक्निक से बताया आपको कैसे उसको एडजस्ट करना है, उसी तरीके से एडजस्ट करने के बाद मेरा प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाता है। तो थैंक यू दोस्तों।